السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين. بقية تمہارے لئے خیر ہے اگر تم مؤمنین. عزاداران امام حسین، آج شب حشتم ہے، الحمدللہ ہر جگہ عزاداری ہو رہی ہے، مجلسیں برپا ہیں. عزیزوں، کوشش کیجئے گا آج کہ آج کے روز، آج کی شب اگر مجلس میں شرکت جب آپ کریں تو 133 times صلوات پڑھ کر باب الحوائج حضرت عباس علیہ السلام کو ہدیہ کریں، اور جو بھی انشاءاللہ آپ کی مراد ہے، آپ کی دعائیں ہیں بحق حضرت عباس علیہ السلام، آپ کی ساری دعاؤں کو خداوند عالم مستجاب کرے. عزیزوں، ان ایام میں کوشش کیجئے زیادہ سے زیادہ آنسو بہانے کی. اگر ہمارے آنکھ میں آنسو نہ آ سکے، آپ اپنوں کو یاد کر کے روئیں. امام زین العابدین کہتے ہیں، کوشش کرنا کہ جب مصائب کا وقت ہو تو تاریخ کر لیا کرو، لائٹ کو آف کر لیا کرو، تاکہ تم رونے میں کنجوسی نہ کرو. عزیزوں، جب علامہ امینی کہتے ہیں کہ چھٹے امام کے پاس جب ایک شخص آیا ہمارے امام جعفر صادق علیہ السلام کے پاس، اور آ کر کہنے لگے، مولا، امام حسین علیہ السلام کی روح اس وقت کیا کرتی ہے؟ کہا، امام حسین علیہ السلام، میرے جد کی روح بہشت کے بہترین جگہ پر موجود ہے، جو اپنے والدین کے ساتھ ہے، اپنے بھائی حسن کے ساتھ ہے. مگر جب کوئی عزادار یا جب کوئی زوار امام کے روزے کے قریب آتا ہے تو امام حسین اس کے لیے دعائیں کرتے ہیں. اسی طرح جب کوئی عزادار ایک دوسرے کا خیال کرتا ہے اور مجلس برپا کرتا ہے، ان کی والدہ کو آنسوؤں کا نذرانہ پیش کرتا ہے تو امام حسین اس کے ضامن ہو جاتے ہیں، امام حسین اس کے حق میں دعا کرتے ہیں. کہا کہ اگر لوگوں کو، مومنین کو پتہ چل جائے کہ اس رونے کا صلہ کیا مل رہا ہے، کیا اجر دی جا رہی ہے، تو ان کے چہرے خوشحالی سے معطر ہو جائیں گے. عزیزوں، انشاءاللہ رونے کی کوشش کیجیے. ان ایام بہت خاص ہے عزیزوں، باب الحوائج کے دن ہے عزیزوں، بہت ضروری ہے. الحمدللہ 2 سال سے ہم لوگ مجلسیں برپا نہیں کر رہے تھے، اس 2 سال کے بعد ہمیں پھر سے توفیق ملی ہے کہ ہم فرش ماں عزا پر آ کر بیٹھ سکیں. عزیزوں، خیال رہے کہ کسی کو ہمارے سبب سے تکلیف نہ ہو، کیونکہ جگہ جگہ پر نہ کہیں امام زین العابدین موجود ہیں، کہیں آپ کے درمیان امام زمانہ موجود ہیں، کہیں نہ کہیں جناب سکینہ موجود ہیں، جناب شہزادی زینب موجود ہیں. کیونکہ جب بھی کوئی امام حسین علیہ السلام کی محبت میں ایک قطرہ آنسو بہاتا ہے، روایت میں ہے کہ جناب سکینہ اس کے حق میں دعا کرتی ہیں، ان کے آنکھوں کا بوسہ دیتی ہیں، ان بہنوں کے آنکھوں کا بوسہ دیتی ہیں کہ تم نے میرے بابا کے نام پہ آنسو بہایا ہے، خدا تمہیں سلامت رکھے، خدا تمہاری آنکھوں کو کبھی دنیا کے غم میں رونے نہ دے. اللہ اکبر. عزیزوں، یہ باب الحوائج کا وقت ہے، تو انشاءاللہ کوشش کیجئے اپنے آپ کو زیادہ سے زیادہ امام زمانہ سے منسلک کرنے کے لیے. کیونکہ امام زمانہ کہتے ہیں کہ جب بھی جہاں بھی میرے جد ابو الفضل العباس کا جہاں بھی مجلس ہوتی ہے اور ان کا ذکر ہوتا ہے، یقیناً میں آتا ہوں. الحمدللہ اس وقت جو دور گزر رہا ہے عزیزوں، بہت سے ہمارے مومنین پریشان ہیں فائنینشیل طور پر یا جاب کے اعتبار سے، کسی طریقے سے بھی پریشان ہیں، تو پروردگارہ باب الحوائج کے صدقے سے ان کی ساری پریشانی کو خداوند عالم
दूर कर दे। यूं तो हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम के उम्मुल बनीन के चार बेटे थे अजीज़ो, चार बेटे थे। बाबुल हवाइज हज़रत अब्बास सबसे बड़े बेटे थे, सबसे बड़े, और ये चारों भाई करबला के मैदान में शहीद हुए। हज़रत उम्मुल बनीन जो मदीने में रह गई थी कि जब जनाब ज़ैनब से पूछा क्या मेरे बच्चे की शहादत से पहले क्या आका हुसैन की शहादत हो गई थी, जनाब ज़ैनब रोने लगी, कहा ऐ अम्मा उम्मुल बनीन ये ना पूछे कि मेरे भाई से पहले शहादत हो गई थी, अल्लाहु अकबर, बल्कि मेरे भाई का दोनों हाथ का बाजू कट गया था, मेरे शेर जैसा भाई अब्बास के बाजू मौजूद नहीं थे। अजीज़ों ये वो अयाम है, अपने माखा अब्बास से वादा कीजिए, उनको अपने जॉब में, अपने बिजनेस में शरीक करने की कोशिश कीजिए, शरीक करने की कोशिश कीजिए कि तेहरान में एक क्रिश्चियन रहता है, वहाँ पर जब एक कि अल्हम्दुलिल्लाह तादाद वहाँ अपने शियों की ज़्यादा है, 97% अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त शिया रहते हैं, कि जब एक शिया जब उसकी दुकान पर गया, बहुत बड़ी दुकान थी, ऑटोमोबाइल्स की दुकान थे, जब वो वहाँ पर गया तो देखा उसके दर दुकान में जो कई 3 से 4 मंजिले की दुकान थी, जब उस दुकान में गया तो देखा कि एक संदूक रखा है और उस संदूक पर लिखा है नज़र अबुल फजल अब्बास। तो वो बहुत हैरान हुए कि ये तो ज़ाती तौर पर ईसाई है मगर ये अबुल फजल अब्बास अलैहिस्सलाम की नज़र का पैसा क्यों निकालता। जब उससे पूछा तो कहा कि कुछ वक्त पहले, कुछ साल पहले मैं एक मामूली सा ट्रक ड्राइवर था जो अपने खानवादे के साथ एक जादे में गया, हाईवे में गया, और जब अचानक मेरी गाड़ी की, मेरे ट्रक के ब्रेक फेल हो गए और बिल्कुल गाड़ी जो थी मेरे पहाड़ पर चढ़ रही थी और पीछे की तरफ बिल्कुल खाई थी जो मेरी गाड़ी गिरने वाली थी, और हम सब एक दूसरे को देख रहे थे कि हम आखिरी दफ़ा अपने बच्चों को देख रहे हैं, आखिरी दफ़ा मेरी जौजा भी मेरे साथ थी, और सब एक दूसरे को पुकार रहे थे, जीसस क्राइस्ट को पुकार रहे थे, हज़रत ईसा को पुकार रहे थे मदद के लिए, कि अचानक मेरी जौजा ने की ज़बान से या अबुल फज़ कुमक को नहीं दिया, अबुल फज़ मेरी मदद करें, का कुछ देर के बाद अचानक मेरी गाड़ी रुक गई, ऐसा लगता है कि किसी ने ब्रेक लगा दी। जब हम लोगों ने देखा उतर के, गाड़ी को चेक किया तो अल्हम्दुलिल्लाह ब्रेक भी सही तौर पर ठीक हो चुका था। तो उस वक्त से हमने ये मन्नत मानी, ये नज़र मानी कि जो भी मेरी कमाई होगी, जो भी मैं कमाऊँगा, इसमें एक हिस्सा, यानी चाहे वो आप 1% क्यों ना सही, 2% क्यों ना सही, अबुल फजल अब्बास अलैहिस्सलाम को शरीक कर लें। जब जिस काम में बाबुल हवाइज की शिरकत हो जाती है, वो मौजूद हो जाते हैं, तो फिर उस काम को कोई रोक नहीं सकता अजीज़ों, कोई भी रोक नहीं, कोई तरक्की उसे रोक नहीं सकती। कहा कि वो दिन है और आज का दिन है, अल्लाह ने मुझे इतनी तरक्की इनायत की, इतना कुछ मुझे बाबुल हवाइज से मुझे इनायत हुई है कि आज अल्हम्दुलिल्लाह मेरी दुकानें 3 से 4 मंजिले की हो गई, मेरा बिजनेस बढ़ता चला गया, अल्हम्दुलिल्लाह मैं जब भी बढ़ता गया, मगर मैंने हज़रत अब्बास को भूला नहीं, हज़रत अब्बास के नाम का हमेशा लोगों को भी दिया करता हूँ, उनके नाम से दिया करता हूँ, और ये पैसे को मैं करबला पहुँचता हूँ या किसी गरीब की मदद करता हूँ, बस अजीज़ों इसकी ज़रूरत है। बाबुल हवाइज वो हस्ती है कि जो आप दुआ मांगते, आपकी दुआ रद्द नहीं होती है अगर आप बीबी सकीना का वास्ता देते हैं, क्योंकि मौला आज भी हमेशा जनाब सकीना सलामुल्लाह अलैहा को बहुत चाहते हैं, बहुत चाहते हैं, जब भी आप उनका वास्ता देते हैं कभी आपकी दुआ रद्द नहीं होती। इंशाअल्लाह खुदावंद आलम हर एक की दुआओं को मुस्तजाब करे। किसी तरह ईरान में एक क्रिश्चियन रहता था, उसकी बच्ची बीमार पड़ी, डॉक्टर ने जवाब दे दिया, उसकी बच्ची से कहा, उससे कहा कि आज रात को अगर तुम्हारी बच्ची बच जाए तो मुमकिन नहीं है तुम्हारी बच्ची बच सके, तो लिहाजा से घर ले जाओ, घर लाकर अपनी जौजा को, अपनी बच्ची को हवा घर पर छोड़कर कहता है मैं नहीं देख सकता कि मेरी बच्ची की रूह परवाज हो और मैं जिंदा रहूं, मुझसे बर्दाश्त नहीं होगा। तो वो तेहरान के सड़कों पर निकल गया, मुहर्रम का ज़माना नहीं था, आयाम मुहर्रम का नहीं था, मगर उसने देखा कि एक जगह से रो बहुत मातम की आवाज़ आ रही है या अब्बास की सदाएँ बुलंद है, तो उसको हैरानी हुई कि मुहर्रम तो आया नहीं है फिर भी ये लोग मातम में या अब्बास क्यों पुकार रहे हैं। वहाँ पर उसने गाड़ी को
पाक किया और जब जैसे ही करीब पहुंचा तो देखा एक खूबसूरत सी जरी बनी हुई है। लोगों से पूछा ये जरी किसकी है, कि हज़रत अब्बास की जरी है जो कल सुबह करबला के लिए रवाना होने वाली है, तो आज हम लोगों ने अपने इमाम बारगाह में रखा है ताकि हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम को पुरसा दे लें कि इजाज़त है कि मैं भी ज़्यारत कर लूँ, का ज़रूर इजाज़त है। इजाज़त लेके जब उसने दुआ की कि सुना है आका आप अपनी भतीजी सकीना को बहुत चाहते हैं, हम आपको उनका वास्ता देते हैं, मौला मेरे भी पास एक छोटी सी बच्ची है, अगर हो तो सकीना के सपने में मेरी बच्ची को हयात दे दीजिए, मेरी बच्ची को सेहत याब कर दीजिए। यकीन कीजिए जब मेरी बच्ची को सेहत मिलेगा तो मैं आपके दर पर उस बच्ची को लेकर आऊँगा। अल्लाह अकबर, ये दुआ मांग कर वो रास्ते में जब अपने घर वापस गया देखा काफ़ी मजमे है, काफ़ी लोग खड़े हैं, वो रोने लगा ये सोच कर कि खुदा ना करे मेरी बच्ची को कुछ हुआ ना हो। मगर जब वो अपने आंगन में जब अपनी हयात में जैसे ही कदम रखा वो बच्ची दौड़ते हुए बाबा कहते हुए अपने बाबा के गले लग गई। अपनी बच्ची को देखता है और रोता है कि ये क्या मंजर है, कल तक मेरी बच्ची जो बिस्तर पर थी आज वो चलते हुए अपने बाबा के हाथ का बोसा ले रही है। कहा बाबा मेरी कल रात को दो हसीन लोग आए थे जो मेरी रूह को लेकर जा रहे थे, मैं ढूंढ रही थी आपको पर आप पर मेरी कहीं मैं आपको देख नहीं पा रही थी कि मैं रास्ते से मेरी रूह जा रही थी कि एक हसीन शख्स बुलंद खत का शख्स मेरे करीब आकर खड़ा हो गया और उन दोनों से उन दोनों फरिश्तों से कहने लगे कि इन इस बच्ची को हयात दे दो, इस बच्ची की ज़िंदगी बख्श दो, इस बच्ची की हयात को बढ़ा दो क्योंकि इसके बाबा ने मेरी सकीना का वास्ता दिया है, मेरी सकीना का वास्ता दिया है। और जब वो उन लोगों ने मेरी रूह को मेरे जिस्म पर लौटाने लगे तो मैंने बहुत खुश होकर कि मैंने चाहा कि उस बुजुर्ग हस्ती के दस्त का बोसा दे दूं, मगर बाबा मैंने नोटिस की कि जब मैं हाथ का बोसा देना चाह रही थी उनके हाथ मौजूद नहीं थे। मगर बाबा उन्होंने एक पैगाम दिया है कि अपने बाबा से कहना कि मैंने अपना वादा पूरा किया है, अब उसे अपना वादा निभाना है। अल्लाहु अकबर, जनाब सकीना का वास्ता मिला, उस बच्ची को हयात मिल गई, वो बच्ची को शिफा मिल गई। परवरदिगारा इसी तरह तमाम जो भी शियाने हैदर करार है, आज़ादार इमाम हुसैन है, बाबुल हवाइश के तवस्सुल से खुदा हर एक को सेहत याब रखे, खुदा हर एक को हर शर से महफूज रखे। अल्लाहु अकबर, ये बहुत अजीम तारीख है अजीज़ो, बहुत अजीम तारीख है, पूरी दुनिया में हज़रत अब्बास का अलम लहरा रहा है। बस अजीज़ो रोते हुए आंसू बहाते हुए एक दुआ ज़रूर करें कि मौला वो दिन जल्द से जल आए, वो वक्त जल्द से जल आए कि ये बाबुल हवाइज का अलम जो दुनिया में हमें फिर से नज़र आएगा, जो इमाम ज़माना के हाथ में होगा, वो अलम जल्द से जल्द खाने काबा के छत पर नज़र आए। उस अलम के साए पे जितने मातमदार हैं, जितने हमारे बिरादरान जो इस वक्त अलम बरदार हैं, परवरदिगारा हर एक को सलामत रखे, हर एक को परवरदिगारा इमाम ज़माना के बज़्म में खाने काबा के करीब इंशाल्लाह हर एक को अलम उठाने की तौफीक मिले। अल्लाहु अकबर, बाबुल हवाइज जो बारहा आका हुसैन से इजाज़त चाहते थे कि आका इजाज़त दे दें कि अब्बास कुछ अब्बास पानी ले आए, अल्लाहु अकबर, बहुत मुश्किल से इमाम हुसैन ने इजाज़त दी। आज हम जहाँ भी हज़रत अब्बास का अलम देखते हैं उस अलम की निशानी है कि उस अलम में एक मशकीज़ा होता है, क्योंकि आशूर के दिन जनाब सकीना बच्ची ने जनाब हुसैन की बच्ची जो अपने खुश्क मशकीज़े को अपने चचा के अलम में बांधी थी और अल्लाह अकबर ये कहती थी चचा प्यास मारे डाल रही है, प्यास मारे डाल रही है। जनाब अब्बास की वो हैबत थी अजीज़ों कि हाथ में कुछ भी नहीं था, एक हाथ में नहजा था और एक हाथ में अलम था जिसपे मशक सकीना था कि 4000 के फौज में भगदड़ मच गई ये कहते हुए कि अली का शेर आ रहा है, हुसैन का अलमदार आ रहा है।
अल्लाहु अकबर, वो सारे भगदड़ मच गए कि हज़रत अब्बास अलैहि सलाम ने जब फैने में कैम है जब नहर अलकमा के करीब पहुँचे, अल्लाह अकबर, अपने मशकीज़े में पानी को भरा और एक बच्ची जो खैमे से देख रही थी कि मेरा भैया अली अकबर क्या कह रहा है, बाबा की कैफियत कैसी है। अल्लाह अकबर, कि अल्लाह कभी किसी बच्ची का आस ना तोड़े कि एक दफ़ा जनाब अली अकबर कहते, बाबा अलम तो तेज़ी से आ रहा था पर अब अलम नज़र नहीं आता। ये सुनना था कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जो खड़े थे वो ज़मीन पर गिर पड़े ये कहते हुए, बेटा अकबर मेरी कमर टूट गई है। अल्लाहु अकबर, मौला इमाम हुसैन जनाब अब्बास के करीब पहुँचे और एक दफ़ा एक जब अपने भाई को देखा कि एक आँख में तीर लगी है और एक आँख में खून भरा है, दोनों हाथ को आका के जानू पर सर रखा, आवाज़ दी, आका जब मैं इस दुनिया में आया था सबसे पहले मेरी निगाह आप पर गई थी, आका जब आज इस दुनिया से जा रहा हूँ चाहता हूँ आपको देखते हुए जाऊँ पर हाथ नहीं है, मजबूर हूँ कि मेरे आँख में तीर है, एक हाथ में एक आँख में खून है। अल्लाहु अकबर, आका मुमकिन है कि इस गुलाम के आँखों का खून साफ कर दे कि आका की ज़्यारत कर सकें। इमाम हुसैन ने अपने भाई को देखा, कहा भाई जब भी जब से इस दुनिया में आए हो कभी भी भाई नहीं कहा, हमेशा आका कहते हो, इस गरीब को एक दफ़ा भाई कह दो। ये कहते हुए खून साफ किया, एक भाई ने एक भाई को देखा, आवाज़ दी, हाय मेरे मजलूम भाई, जब मशकी सकीना के साथ जिसमें तीर लगा था अलम को लिए हुए जनाब इमाम हुसैन जब खैमे के करीब आए, बच्चों से जनाब सकीना कहती थी, मेरा चचा आ गया है, अलम आ चुका है, मेरा चचा आ गया है। मगर बच्ची ने जब अलम को देखा और मशकीज़े को देखा, रावी कहता उस बच्ची ने चारों तरफ अलम के तवाफ़ किया, कूजे को हाथ से फेंका, आवाज़ दी, चचा बाबा मुझे चचा चाहिए, मुझे पानी नहीं चाहिए। हर एक के परवरदिगारा हाजतों को मुस्तजाब फरमा, हर एक को परवरदिगारा बाबुल हवाइज के रोज़े में करबला में परवरदिगारा खिदमत करने की तौफीक इनायत फरमा, बेहक अहले बैत अथार हर एक को मारफत अहले बैत हासिल करने की तौफीक इनायत फरमा, जो मरीज़ ने शिफाए कामिला आजिला इनायत फरमा, हमारे इमाम ज़माना के ज़हूर में ताजील फरमा, व तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउ।